ये एक वीवो का सेट आया है हमारे पास में, वीवो 71। इसमें चार्जिंग की प्रॉब्लम है। किसी कस्टमर ने इसको कहीं और से लगवाया था, पर क्या हो रहा है कि इसका पावर जो वो चार्जिंग है वो बैटरी कनेक्टर तक नहीं आ रहा है। जैसे हम इसको लगाते हैं और इसका पावर देखते हैं तो ये बैटरी कनेक्टर तक पावर पहुंच नहीं रहा है। ये देखिए, तो इसमें प्रॉब्लम आ रही है इसकी पावर सप्लाई की, जो आगे तक जा नहीं रहा। अब हम इसको सही करके दिखाते हैं। शोल्डर लिया, चार्जिंग पिन से आगे तक की सप्लाई से। ये जो कनेक्टर है इसमें अब हम जंपर करेंगे, क्योंकि इसकी जो प्लस लाइन है वो आगे सप्लाई नहीं दे पा रही है। इसको बोल ले रहा हूँ, उसको उठाओ वहाँ से। किसका है? डीजी का बंद कर गरम नहीं है क्या? किस लिए जंपर को? पेस्ट चाहिए। ले, बोलते जाना इसको, है ना? तो पूरा चार्ज करके बोलते चेक करा देना, बोलते जाओ, उसको चुप मत रहो। ये अब हम जंपर लगाएंगे इसमें। हाईलाइट उठा ये देखिए, इसका ये जो 3 वोल्ट की सप्लाई है, 5 वोल्ट आएगा। ये और इसका प्लस डायरेक्ट जाता है इस कैपेसिटर के ऊपर। 5 वोल्ट जो है इस कैपेसिटर के ऊपर जाते हैं। तो अब हम इसको डायरेक्ट कनेक्ट करेंगे। ये देखिए, मैंने ये जंपर यहाँ से इसके कैपेसिटर पे लगा दिया है। अब इसकी पावर जो है सप्लाई डायरेक्ट बैटरी तक पहुंचेगी। ये देखिए, इसका सप्लाई जो है आगे प्रॉपर देखो चार्जिंग आई कि नहीं आई, देखो। पूरी हमारा मोबाइल ये होते हैं प्रैक्टिकल्स, ये होता है काम, इसको कहते हैं रियल टाइम प्रैक्टिकल। थ्योरी प्रैक्टिकल सब पढ़ना पड़ेगा। कोर्सेज हमारे हिसाब से चलेंगे और सिर्फ प्रैक्टिकल करना। बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, क्या करा रहे हैं आप जाके देखेंगे, आपको अंतर समझ में आएगा। सारे कोर्सेज के लिए मुझे कॉल कर सकते हैं। लाइव कोर्सेज लगातार क्लासेस चलती हैं। आने वाले समय में हम कोशिश करेंगे कि इंस्टीट्यूशन को और एक अलग लेवल पे लेके जाएं। अभी तक जो हम लोग कर रहे हैं वो बेसिकली वो एक नॉर्मल एडवांस चिप लेवल था। आगे हम इसको रिसर्च लेवल तक भी ले जाएंगे। थैंक्स फॉर द वॉचिंग।